हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप जो है इन्फिनिक्स हॉट 30i एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है तो सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फोन का स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसे बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ बातों का और भी ध्यान रखना है। कभी भी देखिए, अगर आपके मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट होगा तो इससे भी आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती, तो आपको साइलेंट मोड से अपना फोन हटा देना है। और ये भी चेक करना है कि आपका मोबाइल फोन का अगर ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे भी आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। ठीक है, इसे भी आपको बंद कर देना है। और अगर आपके फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ठीक है ना, तो ये दोस्तों मैंने आपको कुछ 2-3 सेटिंग्स बताई है, इनका आपको ये अगर चालू रहती है इनमें से कोई भी, तब आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती, तो इन सेटिंग्स को बंद रखना है। ठीक है ना, जब आपको जरूरत हो तभी इस्तेमाल करना है, बाकी टाइम पे आपको बंद रखना है। ठीक है ना, अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक प्रोसेस बताता हूँ। देखिए, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारे मोबाइल अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट चालू रखना है, इसके बाद मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में सबसे नीचे सिस्टम पे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब आपको देखिए दोस्तों एक काम और करना है, आपके फोन का जो स्पीकर होता है ना उसे आपको हल्के हाथों से किसी ब्रश से साफ कर लेना है। होता क्या है कि हमारे फोन के जो स्पीकर में जो होता है ना कि थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, चिपक जाती है, जिसकी वजह से हमारे इस फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको हल्के हाथों से किसी ब्रश से साफ करना है। ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस करना ये है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, देखिए दोस्तों, आपको जो है अपने मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस अगर काम नहीं करता है तब आपको अपने फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। ठीक है ना, तो देखिए मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात आपको यह ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको यह ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताया सारे आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा में देखिए मैं इसलिए कह रहा हूं, हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपकी प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज आपको अपने फोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है।